दोस्तों कोस्टल एरिया में स्प्लिट एसी का इलेक्ट्रिसिटी बिल ज्यादा होता है। हाई ह्यूमिडिटी और सॉल्टी एयर एफिशिएंसी रिड्यूस करते हैं, कंप्रेसर और कॉइल्स पे एक्स्ट्रा स्ट्रेस डालते हैं और एक्स्ट्रा स्ट्रेस का रिजल्ट होता है हायर पावर कंजम्पशन। पर दोस्तों एक्चुअल में ये नहीं होना चाहिए, चाहे एनवायरनमेंट कोई सा भी हो। ये होता है इनएफिशिएंट एसी की वजह से। पहले से अगर आपने एक सही ब्रांड का सही मॉडल खरीदा होता जिसमें बेस्ट पार्ट्स लगे हो, कॉपर कॉइल्स हो, तो आपको ये प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ता। बट यू डोंट वरी, बेस्ड ऑन योर रिक्वायरमेंट्स मैंने आपके लिए कुछ बेस्ट सिलेक्टेड स्प्लिट एसीज जिसमें हैवी डिस्काउंट, वारंटी, इंस्टॉलेशन और सर्विसेज है, वैसे सिलेक्ट करके स्क्रीन पे टैग किए। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करें और फुल लेंथ स्प्लिट एसी बाइंग गाइड के लिए नीचे रिलेटेड वीडियो पे क्लिक करें।